હેલો નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશનમાં આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ પાંચ વિષય હિન્દીની અંદર નંબર એકની સ્વ અધ્યયન પોથી સો ટકા ટાઈપિંગ સાથે સોલ્યુશન જોવાના છીએ તો ખાસ ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરી બાજુમાં બે લાયકનને પ્રેસ કરો જેથી તમને અવનવા વિડીયોની માહિતી નોટિફિકેશન મળી શકે વિડીયો લાઇક કરો તમારા મિત્રો દોસ્તોને શેર કરો तो चलो विद्यार्थी मित्रों जो ये विषय हिंदी इकाई नंबर दस सीखो तो प्रश्न एक सही वाक्यांश चुनकर पूरा वाक्य फिर से लिखिए तो फूल हमें हैं बराबर तो तुम्हारे लखवा नित हसना हवा के झोंको झोंके कहते हैं कोमल भाव बहाते रहो दूध और पानी हमें सिखाते हैं मिलो और मिलाते रहो लता और पेड़ कहते हैं सबको गले लगाओ पृथ्वी कहती है सच्ची सेवा करो प्रश्न एक बार कविता में से निम्नलिखित भावार्थ वाली पंक्तियां ढूंढकर लिखिए सुख हो या दुख हो हमें हमेशा हंसते रहना चाहिए फूलों से नित हंसना सीखो हमें हर एक प्राणी की सेवा करनी चाहिए पृथ्वी से सीखो प्राणी की सच्ची सेवा करना

વિષય પ્રમાણેનું મટિરિયલ પરીક્ષા માટે ઉપયોગી અસાઇનમેન્ટ પેપરો એકમ કસોટી પ્રોજેક્ટ બુક ગેમ ડાઉનલોડ કરો ગૂગલ પ્લે સ્ટોર ત્યાં જઈને વેડ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરશો ઓપન કરશો એટલે આ પેજ ખુલશે જેમાં તમારા મોબાઈલ નંબર નાખી સેન્ડ ઓટીપી કરો ચાર આંકડાનો ઓટીપી નાખશો એટલે પેડ કોર્સમાં જુદા જુદા પેડ પ્લાન એક્ઝામ પેપરમાં અત્યાર સુધી લેવાયેલી એકમ કસોટીના પેપરો ત્રણથી બારમાં ત્રણથી બાર ધોરણના વિડીયો तमारो धोरण पसंद कर विषय प्रमाण पाठ वीडियो जोई शको गणित गुजराती अहीं आसपास हशे मित्रों इंग्लिश अने हिंदी आगळ वधीए हमें सबसे हिलमिल कर रहना चाहिए दूध तथा पानी से सीखो मिलना और मिलाना प्रश्न एक का उचित विकल्प चुनकर क्रम में लिखिए नित हंसना फूल से सीखे गाते रहना भौंरों से सीखे दुख में धीरज धरना पतझड़ के पेड़ से सीखे मिलना और मिलाना दूध तथा पानी से सीखे अंधेरा हरना दीपक से सीखे जगना और जगाना सूरज की किरणें से सीखे कोमल भाव बहाना हवा के झोंके से सीखे ऊंचे चढ़ना धुआं से सीखे सबको गले लगाना लता और पेड़ से सीखे और सच्ची सेवा करना पृथ्वी से सीखे तो आते त्यार पीछे मित्रों प्रश्न अ किससे क्या सीखे सोचकर लिखे दीपक से जितना हो सके अंधेरा हरना धुए से हरदम ऊंचे ही पर चढ़ना मछली से स्वदेश के लिए तड़प कर मरना जलधारा से जीवन पथ में बढ़ना पृथ्वी से प्राणी की सच्ची सेवा करना प्रश्न बेबर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखे दुख में हमें क्या करना चाहिए दुख में हमें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए दुख में हमें धीरज रखनी चाहिए तरु की झुकी डालियों से हमें क्या सीख मिलती है तरु की झुकी डालियों से हमें सीख मिलती है कि हमें नित शिश झुकाना चाहिए और लोगों को मान देना चाहिए कोमल भाव बहाने की सीख हमें कौन देता है कोमल भाव बहाने की सीख हमें हवा के झोंकों से मिलती है दूध और पानी से हमें क्या सीख मिलती है दूध और पानी से हमें मिलना और मिलाने की सीख मिलती है सूरज की किरणों से हमें क्या सीख मिलती है सूरज की किरणों से हमें यह सीख मिलती है कि हमें स्वयं जागकर दूसरों की भी दूसरों को भी जगाना चाहिए अंधेरा दूर करने की सीख हमें किससे मिलती है अंधेरा दूर करने की सीख हमें दीपक से मिलती है कविता में प्रकृति के किन किन तत्वों की बात कही गई है कविता में प्रकृति के फूल भौवरे सूरज पैर पृथ्वी नदी इत्यादि से कुछ न कुछ सीख लेने की प्रेरणा दी है काव्य पंक्ति पूर्ण कीजिए सीख हवा के झोंकों से लो कोमल भाव बहाना दूध तथा पानी से सीखो मिलना और मिलाना मछली से सीखो स्वदेश के लिए तड़प कर मरना पतझड़ के पेड़ों से सुखो दुख, दुख में धरना जलधारा से सीखे आगे जीवन पथ में बढ़ना और दुए से सीखो हरदम ऊंचे ही पर चढ़ना त्यारश्न चार निम्न मुहावरे का अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए शिष झुकाना सम्मान देना श्रद्धा व्यक्त करना वाक्य राजा ने गुरु के सामने सिर झुका दिया कोमल भाव बहाना किसी को बहलाना या दया दिखाना उसने कोमल भाव बहाकर सभी को मना लिया ऊंचे चढ़ना सफलता प्राप्त करना ऊंचे पद पर पहुंचने की कोशिश करना उसने कड़ी मेहनत करके अपनी जिंदगी में ऊंचे चढ़ने की राह बनाई प्रश्न पांच है निम्नलिखित वाक्यों में से संज्ञाएं ढूंढकर लिखिए मछली जल की रानी है तो मछली जल दीपक सच्चा बालक था दीपक बालक गिरनार ऊंचा पर्वत है गिरनार पर्वत दीक्षिता अंबाजी जा रही है दीक्षिता अंबाजी गंगा पवित्र नदी है गंगा नदी प्रश्न पांच बार निम्नलिखित शब्दों में से विशेषण और क्रिया वाले शब्द अलग कीजिए विशेषण दयालु सच्चा ऊंचा क्रिया चढ़ना पढ़ना झुकाना झुकना चलो इन वाक्य में प्रयोग कीजिए दयालु राजा ने हमेशा अपने राज्य को ऊंचाई पर चढ़ाने का प्रयास किया दयालु लोग कठिनाइयों के बावजूद सफलता की सीढ़ी पर चढ़ते हैं। सच्चा छात्र पढ़ाई में कभी भी लापरवाही नहीं करता सच्चे दिल से पढ़ने वाले विद्यार्थी को सफलता अवश्य मिलती है ऊंचा पहाड़ भी समय आने पर बादलों के लिए झुकता है ऊंचे विचार वाले व्यक्ति को कभी झुकने में अपमान नहीं लगता रेखांकित शब्दों पर स्वर भार देकर अलग अलग रूप से पढ़िए उसका अर्थ समझिए बराबर चलो તો આ રીતે વિદ્યાર્થી મિત્રો સરસ મજાનું આપણે અહીં સોલ્યુશન જોઈ લીધું તો ખાસ તમારા મિત્રો દોસ્તોને જાણ કરો ચેનલમાં ન હોય તેને સબસ્ક્રાઇબ કરો વિડીયો લાઇક કરો અને કમેન્ટ કરજો ત્યાં સુધી રાખીએ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત